Okay, class. If you see, last time we started with various factors which were affecting us. Topic tha abiotic factor. Correct? We sabko sunai de raha hai. Koi ek jan haan bol sakta hai? Am I audible, class? Okay. Yes, ma'am. Okay. So we did four abiotic factor. Correct? If you remember, it was temperature, soil. Correct. We spoke about salinity, water. Then we went to how do we adjust. We saw four responses. One was we become confirmer. Another was regulator. Ya to hum khud ko change kar lete, or we maintain ourselves and we regulate. Correct. Ectothermic, endothermic. Ye term use what? Correct. We spoke about migration. We can leave a place temporarily and go somewhere outside and then come back. And we also saw estivation and hibernation. That was suspension. Thode time ke liye activity ko kya kar dete? Suspend. Plants become dormant, correct? And many organisms, they go for winter and summer sleep. If it may not be entire winter, long duration of sleep. So it is inactivity. So humne char aspects dekhe the, confirmer, regulators, migration and suspension. Now we move ahead. After all this, whatever we try to do to live in the best possible way in our environment, that will come as adaptation. That will go as adaptation. How do we adapt to our environment? So our topic for today will move to adaptation. Okay, so I'm moving to the slides. Everybody will pay attention on each point on the slide. Fine. So let's move ahead, class. Just give me a few seconds. I'm moving to the slides here. Just a second. And okay. So what is the topic for today? Adaptation. Kyunki climate change hota rehta hai continuously. Temperature change hota hai, pressure change hota hai, pH change hota hai. There are so many things which are not in our hand. So what living organisms do? They adapt. What is adaptation? It is a morphological, that means aap apni body ko externally, physically change karenge. Then physiological, body major reactions ho rahe, enzymes, those will adapt. So there will be a physiological change also. Way of breathing change ho sakta hai, way of reproduction change ho sakta hai, that is physiological. And behavioral, our behavior can change, and all these three will help us to adapt to the climatic condition so that we can live in the best possible way. So adaptations are morphological, physiological, behavioral changes which an organism brings in itself. You may bring only morphological change also. Zaruri nahi ki tino karna. It depends on the change. So you can bring all three, you can bring one of them so that it becomes best suitable for its climate, best suitable for the place where it lives. Now we have to see one by one all the types of adaptation. So first we go to desert. Desert ke liye sabse common term xerophytic. Dhyan se sunna class. Jab bhi hum phyta bolenge plant, but if I say only xeric, xeric means dry, desert. So if you are talking about an animal, you can use the word xeric, but if you are talking about a plant, then you should use the word xerophytic. Suppose bahut confusion hai, don't worry, please use the word desert. Adaptation to desert condition, whether you are a plant, whether you are an animal. So xerophytic or xeric. We'll go to animals also. First, let's look at the xerophytic adaptation. You can see very clearly, wahan pe ek word dikh raha hai, cactus. Jaise hum desert bolte hain, cactus comes in front of us. Typical example, opuntia. In 11th standard also, you have done modified stem. Opuntia, cactus ka ek stem banaya tha hum.
okay, in 11th standard, morphology of flowering plant tree. The stem is thick. How is the stem? Thick. It almost looks like a leaf. I'll be showing you the image. It almost looks flat like a leaf. It has thick cuticle. Cuticle is the outermost covering, which is generally very thin on the leaves. But here, the cuticle is thick and waxy, so that there is minimum loss of water. The leaves are reduced. So there are leaves in on plant, but those leaves here have reduced, because if you have broad and many leaves, there will be loss of water from the surface of leaf. Pani ud jayega, par hame pani ko bachana hai kyunki hum desert plant hai. So what will be done? Leaves have become spine like stem has become flat, thick, green. Why green? Because it will do photosynthesis. Kyunki leaves to kya ban gaye hain? Spines. So leaves photosynthesis nahi karenge. So who will do photosynthesis? The stem. Special adaptation. Stomatas are sunken. Everybody knows stomatas are opening on the surface of leaves. Leaves ke surface ke upar choti choti openings hoti hain. Exactly how your body has a nose to breathe in, plants have stomata to take carbon dioxide and to give out or bound oxygen during photosynthesis. Can you hear me, class? Is it clear? Okay. So, how is the stomata sunken? Sunken ka meaning dekhi. Sunken matlab normal surface stomata thoda niche, thoda deep, so that evaporation of water can be controlled. Transpiration kya hoga? Less. And these stomatas open at night. That too for few hours, so that carbon dioxide can be taken at night. At night sunlight nahi hai, so evaporation will be less. And they follow which pathway? CAM pathway. If you remember, ye bhi 11th ka hai. Crassulacean acid metabolism. What was CAM? Crassulacean acid metabolism, in which stomata used to open at night and daytime it used to close. So it's a special technique of photosynthesis by desert plant. Class, hum sum up karte. If you are a desert plant, what you will try to have? The cuticle, waxy covering will be thick. Then leaves will be reduced. They will become spiny. The stem will be green, correct? Flat, why flat? More surface so that it can do photosynthesis. Very special features, stomata thoda niche ki taraf hoga, leaf mein niche, that is sunken stomata, and the stomata will open at night. It will follow crassulacean acid metabolism. Ye yaad rakhna hai, crassulacean acid metabolism humne 11th mein kiya tha. Pura pathway question nahi hai, sirf likhna hai. To ye hamare desert adaptation. You can see here the cactus and opuntia. Correct. Aapko dikh rahi hai spiny leaves hai. Correct. You can see jo flat round round dikh raha hai pura. Wo hamara stem hai. Okay. Class. Ye stem hai ye. Aur jo chote chote outgrowths dikh rahe hai. Those are the leaves. Those are the leaves. And they are covered by thick and waxy cuticle. Okay. Are you very clear? You can see the next also here. Just a minute. Here, ये typical cacti है, पूरा spiny दिख रहा है, correct? Surface area is reduced to reduce evaporation, correct? Roots are either going deep, why deep? क्योंकि desert है, पानी जहाँ होगा वहाँ जाना पड़ेगा. Plus widespread, या तो बहुत दूर दूर तक फैलेंगी roots. So this is cactus, and the previous which we saw was opuntia, very very typical example, and all these points we have discussed. So this is xerophytic. Let's move ahead. Ab aage hum xeric. You can see the word. Abhi bhi hum desert pe hi hai,
लेकिन फाइटर वर्ड हमने निकाल दिया, ठीक है, फाइटर वर्ड हैज बीन रिमूव्ड एंड यू कैन सी हियर द वर्ड इज जेरिक. टेक्स्ट बुक एग्जाम्पल ले रही हूँ मैं क्लास, वैसे सबसे सिंपल एग्जाम्पल होता है कैमल, ठीक है, आपको पता है कैमल के पास हम्प है, वो बहुत सारा पानी स्टोर कर सकता है, इट कैन हैव पैडेड फुट है विच डजंट गो डीप इन टू द सैंड, उसके नॉस्ट्रल्स कवर है, बट ये हमारा टेक्स्चुअल एग्जाम्पल नहीं है. सो आई डील विद द टेक्स्चुअल वन. डेजर्ट लिजर्ड्स जो लिजर्ड, इट्स अ रेप्टाइल, 2019 क्यों लिखा है, ये 2019 में थ्योरी क्वेश्चन था, मतलब अभी जो एग्जाम होके गई मार्च में, उसमें ये क्वेश्चन पूछा था कि डेजर्ट लिजर्ड के क्या एडेप्टेशन, ठीक है. सो डेजर्ट लिजर्ड, द टेम्परेचर व्हेन इट फॉल्स, मींस इफ इट इज गोइंग वेरी लो, डेजर्ट में एक्सट्रीम्स कंडीशन हो जाती है वेरी लो, देन लिजर्ड कम्स आउट एंड इट विल बास्क इन सन. बास्क इन सन मतलब इट्स गोइंग आउट एंड ट्राइंग टू एब्जॉर्ब मैक्सिमम सनलाइट टू कीप इट्स बॉडी टेम्परेचर हाई. Second, if the temperature of the desert goes high, high chala gaya, abhi temperature badh raha hai, then the same lizard goes into deep burrows. Wo sand ke andar deep burrows mein jayega, or it will go to shady places. Now class, desert mein shady places are less, but wherever oases hote hain, jahan pe thoda sa pani hota hai, thode se plants grow hote hain, wahan pe wo desert lizard will go. So how is it adjusting? If temperature is going very low, where are we going? We are going out in sun and basking. Sun bath लेते हैं ना? आपने देखा होगा बहुत सारे countries में sun bath लेते हैं क्योंकि वहाँ पे sun काफी कम आता है. India में ऐसा कम होता है क्योंकि हमारे यहाँ full year sunlight काफी रहती है. So basking in sun, absorbing sunlight. दूसरा, temperature अगर बढ़ गया तो you have to go deep into burrows. और सैंड जहां नीचे ठंडा होगा और शेडी प्लेसेस इफ अवेलेबल. सो दिस इज अबाउट एनिमल एग्जांपल एंड प्रीवियस वाज प्लांट एग्जांपल. एडेप्टेशन टू डेजर्ट, वी मूव अहेड. व्हेन वी मूव अहेड यू कैन सी हियर आई एम मूविंग टू कोल्ड नाउ. अभी डेजर्ट क्या था, बहुत हॉट प्लेस था, करेक्ट. अभी मैं कोल्ड बायोम में आ गई, बायोम वर्ड यूज कर रही हूँ. सोचो व्हाट इज अ बायोम, हमने पहले चैप्टर में, पहले लेक्चर में किया है. सो एरियाज विद कोल्ड कंडीशन हियर, आर्कटिक और टुंड्रा, इफ यू रिमेम्बर ये वर्ड यूज हुआ था उस डायग्राम में. सो हियर एनिमल्स हैव थिक लेयर ऑफ फैट्स. हाउ इज द बॉडी, फरी होती है विद थिक लेयर ऑफ फैट्स. व्हेन द फैट लेयर इज थिक, that layer is known as blubber. If you remember, fats jitna zyada hoga, body mein heat utni conserve hogi. Fat will act as insulator, wo bahar se thandi andar nahi jane dega aur andar ki body heat ko bahar nahi jane dega. So body will remain warm. Then very important, abhi abhi kisi ne ye pucha tha, theek hai, Allen's rule pucha tha. यहाँ पे एक स्पेल एरर दिख रहा है, स्लाइड बन के बहुत दिन हो गए, आई डिडंट गेट टाइम टू चेंज इट. ओके, इट्स एलेंस रूल. अभी जब लेक्चर स्टार्ट हुआ था तभी किसी ने मुझे डाउट पूछा था. ओके, एलेंस रूल, ए एल एल ई एन. सो एलेंस रूल सेज व्हाट, अंडरस्टैंड दैट इफ यू आर लिविंग इन वेरी कोल्ड क्लाइमेटिक कंडीशन, दोज एनिमल्स दे हैव शॉर्टर, उनके कान, नाक, हाथ और पैर के साइज छोटे होते. दैट मींस क्लास, वी आर ट्राइंग टू रिड्यूस सरफेस एरिया. वी आर ट्राइंग टू रिड्यूस सरफेस एरिया बिकॉज इफ सरफेस एरिया इज मोर देन देर विल बी लॉट्स ऑफ लॉस ऑफ हीट. देर विल बी लॉस ऑफ हीट, और यहाँ पे हम हीट लॉस अफोर्ड नहीं कर सकते. सो लेट्स रीड द स्टेटमेंट. Organisms in very cold areas will have, specially mammals, जैसे rabbit हो गया, rat हो गया, bear हो गया, shorter snout होगा,
शॉर्टर ईयर्स कौन से ईयर्स, हमारे ईयर का पिन्ना होता है ना, हमारे कान जो बाहर की तरफ दिख रहे हैं, करेक्ट। लिम्स भी छोटे होते हैं टू रिड्यूस द लॉस ऑफ हीट सो दैट आवर सरफेस एरिया इज लेस, सो लॉस ऑफ हीट इज लेस। हूज रूल? एलन्स रूल, एंड यू कैन रीड द एलन्स रूल हियर, ओके, यू कैन सी हियर विथ साइज। एलन्स रूल, इंडिविजुअल ऑफ अ गिवन स्पीशीज हैव शॉर्टर एक्सट्रीमिटीज। एक्सट्रीमिटीज मतलब जो बॉडी के सेंटर से फैली हुई चीज है, दूर जाने वाली, हाथ पैर नोज होता है हमारा, वैसे ही स्नाउट होता है। अगर अपनी शार्क देखिए तो उसकी नोज का पार्ट एकदम आगे होता है, रैट का स्नाउट होता है आगे की तरफ, हमारे नोज और माउथ आगे नहीं आते। बट देखो रैबिट का यू कैन सी द स्नाउट इज कमिंग आउट, बट यहाँ पे आप आई जस्ट मार्क इट आउट, यहाँ पे देखिए जो ये स्नाउट है, ये स्नाउट पार्ट, ओके, ये ऐसे आगे आते हैं ना, दैट इज कॉल्ड द स्नाउट। सो दैट स्नाउट यहाँ पे देखिए ठंडी जगह पे रिड्यूस। उसके पैर देखिए वो भी रिड्यूस है, जैसे जैसे हीट बढ़ती जा रही है। लास्ट वाले के पैर देखिए काफी बड़े, एक्सट्रीमिटीज हाथ और पैर, फोर लिम्स, हाइंड लिम्स। उसके कान देखिए कितने बड़े, यहाँ पे रिड्यूस है। लेकिन क्लास इफ यू कीप इन माइंड, ये जनरली स्पीकिंग है, मतलब आप ये नहीं बोल सकते कि यहाँ पे किसी के भी ईयर्स लंबे नहीं होंगे कोल्ड एरियाज, ओके, बट ज्यादातर ये अडेप्टेशन देखा गया है, ज्यादातर ये अडेप्टेशन देखा गया है। सो स्नाउट कैसा होता है? पॉइंटेड नेजल स्ट्रक्चर आगे की तरफ, करेक्ट। ह्यूमन बींग में हमारा स्ट्रक्चर पॉइंटेड नहीं आगे की तरफ, हमारी नोज खाली आगे की तरफ आती है, वी हैव अ पॉइंटेड नोज बट नॉट द होल स्नाउट बोन, हमारे जॉज आगे नहीं आते, बट बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स में आते हैं। बट व्हाट एलन रूल सेज, ठंडी जगह पे क्या क्या कम होगा? पिन्ना कम होगा, ये रहा पिन्ना, ईयर, करेक्ट, वो कम होगा। फिर क्या कम होगा? लेग्स और हैंड्स का साइज, और ये स्नाउट, स्नाउट विल बी रिड्यूस। लेकिन क्लास दिस इज अबाउट टिपिकल एक्सट्रीमली कोल्ड एज। मींस वो लोग नेक भी अंदर ले रहे हैं ना, यू कैन से ओवरऑल बॉडी साइज रिड्यूस करने की कोशिश, ओवरऑल, ताकि सरफेस एरिया कम। सी क्लास, हाथ पांव जब लंबे होते हैं तो भागना वागना इजी होता है, लेकिन यहाँ पे मजबूरी में हम कम कर रहे हैं, ओके, एडवाइजेबल हाथ छोटा करना पर उसको करना पड़े। तो बॉडी के कंपैरिजन में हाथ पैर के साइज देखो, बॉडी के कंपैरिजन में बहुत छोटा लग रहा है। हाँ, ओवरऑल अगर बॉडी भी छोटी होगी तो बेनिफिट रहेगा, ठीक है, क्योंकि बॉडी सरफेस से भी बहुत सारा क्या होगा, हीट लॉस लगेंगे। यहाँ पे देखिए, यू कैन सी हियर आल्सो, ये हमारा पोलार बेयर है, ओके, यहाँ पे जस्ट उसका नाम लिखा हुआ है, उसके फरी बॉडी के नीचे क्या है, बहुत सारा ब्लबर, करेक्ट, फैट का लेयर, ब्लबर, विच कीप्स हिम वार्म, एंड दैट इज द एडेप्टेशन। लाइक कभी कभी हमें बहुत सरप्राइजिंग लगता है ना कि इतने ठंडे में वो कैसे है, बट यू शुड नो इट हैज लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ ब्लबर टू प्रोटेक्ट। सो ब्लबर इज मेंशन जस्ट बिलो द स्किन, जस्ट बिलो द स्किन, सो इट इज वेरी वेरी यूनिक एडेप्टेशन। ठीक है क्लास, आर वी क्लियर विद द डेजर्ट एंड कोल्ड एडेप्टेशन? दो एक्सट्रीम की बातें की हमने, आर वी वेरी क्लियर अबाउट दिस? तो मैं आगे बढ़ती हूँ, ठीक है, लेट्स मूव अहेड, न्यू टॉपिक। ये आज का मेन टॉपिक, अभी तक हम फैक्टर्स एडेप्टेशन पे थे, वो एक टॉपिक खत्म हुआ, एक मार्जिन, यहाँ से न्यू टॉपिक स्टार्ट होता है, पॉपुलेशन, very favorite topic for questions, most of the time questions are there on population because we are facing lots of population explosion, population badhti ja rahi hai, uski wajah se various problems ho rahe, and that's why population is often a question, plus population is quite big topic also, okay, ye chapter ka one of the major topic is population. Let us define population is a group of organism,
यस बट नीचे तीन पॉइंट है, कंपल्सरी चाहिए डेफिनेशन ऑफ अ पर्टिक्युलर स्पीशीज, स्पेसिफिक स्पीशीज. ओके आर वी गेटिंग इट? स्पेसिफिक स्पीशीज, स्पेसिफिक मतलब टिपिकल स्पीशीज, आप स्पीशीज चेंज नहीं कर सकते डेफिनेशन. एट स्पेसिफिक प्लेस, एरिया भी फिक्स करना पड़ेगा. एंड एट स्पेसिफिक टाइम, टाइम भी फिक्स करना पड़ेगा. हमने बिगिनिंग ऑफ चैप्टर में कहा था, सपोज वी से व्हाट इज ह्यूमन पॉपुलेशन इन इंडिया इन 2018, सो स्पीशीज क्या हो गई? ह्यूमन. प्लेस क्या हुआ? इंडिया. एक ज्योग्राफिकल बाउंड्री डिफाइन हो गई. टाइम क्या बोला मैंने? 2018. एनी वन ऑफ दिस चेंजिंग द वैल्यू विल चेंज. इफ आई चेंज इट टू पॉपुलेशन ऑफ मुंबई तो फिर एरिया चेंज हो गया, द वैल्यू ऑफ द पॉपुलेशन विल चेंज, नंबर कम हो जाए. सपोज इफ आई से 2019, मैंने टाइम चेंज कर दी, सो अगेन द पॉपुलेशन विल इंक्रीज. सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू मेंशन ऑल दीज थ्री थिंग्स. Population is a group of organism of some particular species, fixed species, living in a particular place, specific place, at a particular time. It's very important. Class, I'll add a word here, that population is dynamic. It keeps on changing. Because population keeps on changing, we have to keep on seeing how is it changing and what is happening. हमने अभी place और time change किया था तो value change हो गई थी, correct? So population is very very dynamic. It is not a static thing. It increases, decreases, organisms die, organisms are added. So बहुत सारे changes होते रहते हैं और हमें population का हर एक aspect करना है, okay? So we are moving to the various aspect. ये आपको definition दिख रहा है. Correct. All organisms of same species living in same area. क्या missing है यहाँ पे? At same time. वो भी होना चाहिए ना? All organisms of same species living in same area at specific time होना चाहिए. Correct. So this is population definition आ गया. You can see we have shown one common species there. Penguins दिख रहे हैं आपको. All individuals that belong to same species live in a given area at a particular time. So it's clearly visible. Now everything is included. Correct? Getting it? So this is population. Ek baat hum hamesha yaad rakhenge. Jab mention nahi hai kaun sa species. Suppose maine bola, what is population of India? To phir hum human bolenge. Agar maine kaha, what is population of tigers in India? To phir maine specify. When it is not specified, you have to assume it is for human. Otherwise, it will be specified. Population of cats. तो फिर cats के बारे में बात करें. But अगर नहीं बोला गया तो हम किस में जाएंगे directly? Human population. So this is the definition of population. Now population dynamics. What are the factors which change the population? Which are going to bring any qualitative, quantitative change in the population. Number bhi change hota hai aur quality bhi change. Theek hai class? So first, I'm just going to read the list. Then we are going one by one there. Size. Size of the population. Kitne log hai? Phir aata hai density. Ek kilometer mein kitne log rehte? Ek square kilometer mein kitne log rehte? Ek centimeter mein kitne rehte? So size, density, natality, birth rate, कितने born हो रहे, mortality, death rate, कितने की death हो रही, migration from one place to another, we have done migration, age structure, age क्या है, population has more old people, young people, बच्चे ज्यादा है, that, and sex ratio, कितने male है, कितने फीमेल. सो ये सारे पॉइंट्स एक एक करके आएंगे एंड दे विल बी आस्क्ड सेपरेटली. यू विल नेवर गेट अ क्वेश्चन गिव डिटेल्स ऑफ पॉपुलेशन डायनामिक.
यू मे गेट अ क्वेश्चन राइट शॉर्ट नोट ऑन नेटालिटी ऐसा. तो हर एक टॉपिक यहाँ पे एक पॉइंट है एंड वी आर गोइंग वन बाय वन टू द पॉइंट्स. नाउ साइज, साइज ऑफ पॉपुलेशन मतलब कितने लोग हैं, कितने ऑर्गेनिजम्स हैं, नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स इन अ पॉपुलेशन. इफ द नंबर इज 50 फाइन, इफ इट इज 100 तो इट्स अ लार्जर वन, इट्स इन क्रोर वेरी लार्ज पॉपुलेशन, करेक्ट. सो नंबर ऑफ इंडिविजुअल यहाँ पे आपको ध्यान देना. सपोज एक छोटा सा बीहाइव, वी टेक अ बीहाइव, मधुमक्खी का छत्ता, उसमें एक बीहाइव में 15,000 से लेके 50,000 तक हनी बीज रह सकते. तो मतलब छोटे से एरिया में बहुत ऑर्गेनिज्म है, पर फिर हमें याद रखना उनका साइज भी बहुत छोटा है, करेक्ट. जबकि ह्यूमन बींग उनसे काफी बड़ा है. तो ऐसे एक बी हाइव में ह्यूमन बींग्स तो नहीं रह सकते सब, बट स्टिल यू नो यू लिव इन मुंबई, इट इज वेरी डेंसली पॉपुलेटेड. हाउ इज मुंबई? ओवर क्राउडेड. अगर हम चल रहे इवनिंग में तो आप बिना धक्का मारे तो चल ही नहीं सकते, मतलब डेंसिटी बहुत ज्यादा है. तो क्यों डेंसिटी ज्यादा है? नंबर इज मोर एंड एरिया इज लेस. व्हाट इज डेंसिटी? मास अपॉन वॉल्यूम इन फिजिक्स. इन बायोलॉजी व्हाट इज इट? पॉपुलेशन डेंसिटी, नंबर ऑफ इंडिविजुअल एंड हाउ मच इज द एरिया फॉर देम. लाइक इंडिया इज सेड टू बी अ डेंसली पॉपुलेटेड कंट्री, करेक्ट. दिल्ली, मुंबई, हमारे मेट्रो सिटीज बहुत डेंसली पॉपुलेटेड होती है. बट क्लास ऐसे भी कुछ एरियाज है इंडिया में जहाँ पे डेंसिटी कम है, जैसे हिमालयन माउंटेन, करेक्ट, बहुत ही डेजर्ट वाला एरिया है. तो एक पॉइंट और याद करना, दैट इफ द कंडीशंस आर फेवरेबल डेंसिटी इज मोर. मुंबई में भीड़ क्यों है? क्योंकि यहाँ पे जॉब है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, हॉस्पिटल्स है, सबके लिए सारी फैसिलिटीज है, सो लोग यहाँ आते रहते क्योंकि अच्छी लिविंग कंडीशन. बट देर आर प्लेसेस वेयर द कंडीशंस आर बैड, बहुत हीट है, बहुत हीट है, बहुत सारा में भी बहुत कोल्ड है, में भी वहाँ क्रॉप्स ही ग्रो नहीं होते, तो ऐसे एरियाज में लोग रहना पसंद नहीं करते. सो डेंसिटी किधर ज्यादा होती है? वेयर कंडीशन इज फेवरेबल. और किधर कम होती है? वेयर इट इज अनफेवरेबल. ठीक है, तो साइज और डेंसिटी बहुत रिलेटेड चीज है. अभी अगर हम एलिफेंट को देखें तो उसका खुद का साइज ही बहुत बड़ा है, एनिमल ही इतना बड़ा है. तो वहां पे साइज ऑफ पॉपुलेशन, इवन इफ आई से 100 एलिफेंट, फिर भी काफी एरिया कवर हो जाएगा. देयर ओनली एक छोटे से एंट हिल में थाउजेंड्स ऑफ एंट होंगे, करेक्ट. सो साइज और डेंसिटी काफी रिलेटेड है, बिकॉज उसमें ऑर्गेनिज्म का भी साइज है और पॉपुलेशन का भी साइज है, प्लस वी आर डिपेंडिंग ऑन अनदर फैक्टर, एरिया. एरिया कितना है? जैसे सपोज एक रूम में 10 लोग रह रहे हैं, डेंसिटी ज्यादा है, और एक रूम में एक ही बंदा रहता है तो डेंसिटी कम है. गेटिंग इट? जनरली वी मेंशन इट एज पर स्क्वायर किलोमीटर, जनरली गो फॉर पर स्क्वायर किलोमीटर. अगर बहुत बड़ा है तो पर 1000 स्क्वायर किलोमीटर भी जा सकते, ठीक है. क्लास सपोज यू लुक एट रशिया, इतनी बड़ी कंट्री, ह्यूज कंट्री, ओके, इट इज ऑलमोस्ट 5 times इंडिया, पर पॉपुलेशन वाइज बहुत कम है. तो वहां पे डेंसिटी क्या होगी? कम होगी, एरिया ज्यादा है, नंबर कंपैरेटिवली कम, ठीक है. सो दिस इज अबाउट डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन. ये दिख रहा है नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स विद इन अ सर्टेन स्पेस, नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स विद इन अ सर्टेन स्पेस. वी मूव नेक्स्ट, बायोमास. ओके, नाउ क्लास ये एडिशनल टर्म ऐड हुआ है, बायोमास का मतलब. So if you are counting the number of individual, एक जंगल में कितने टाइगर है, तो आप एक्चुअली टाइगर को काउंट करने जाओगे तो डिफिकल्टी होगी. क्यों? टाइगर आपके लिए वेट नहीं कर रहा, दे आर नॉट गोइंग टू मेक अ लाइन एंड से ओके काउंट अस. सो मेनी टाइम्स वी कैलकुलेट द नंबर बाय पग मार्क्स, उनके पैरों के निशान, फीकल पैलेट. फीकल क्या है? हमारा अनडाइजेस्टेड फूड, वेस्ट मैटर. तो उनके फीकल वेस्ट से पता चलता है, अच्छा इतना वेस्ट है तो प्रोबेबली द नंबर ऑफ टाइगर इतना है.
ये पैर के मार्क्स है, एक डेफिनेट पैग मार्क पैटर्न होता है, पग मार्क का पैटर्न बहुत यूनिक होता है, उससे आइडेंटिफाई कर सकते। तो हर बार हम नंबर काउंट नहीं करेंगे, बहुत बार हम क्या काउंट करते हैं, बायोमास। जैसे अगर मुझे एंट काउंट करनी है तो विल आई कीप ऑन काउंटिंग वन एंट, टू एंट, थाउजेंड एंट? नो, इट डजंट मेक सेंस। सो व्हाट वी कैलकुलेट, बायोमास। व्हाट इज बायोमास? द टोटल अमाउंट ऑफ ऑर्गेनिक मैटर। सपोज एक डेड बॉडी है तो वो लिविंग तो नहीं है पर वो बायोमास में काउंट हो जाए। आर यू अंडरस्टैंडिंग? का बायोमास क्या रहेगा? एंट का बायोमास जो भी उसका बायोलॉजिकल कंटेंट है, पर एक एंट का लेंगे हम, क्या सोचो हम क्या देखेंगे, एक एंट हिल में अप्रोक्सीमेटली 50,000 एंट है, तो दो एंट हिल में उससे डबल कर देंगे एंड देन वी विल इमेजिन द टोटल विल बी मोर। दैट्स व्हाट वी आर ट्राइंग टू से। एक उठा के उसका वेट करने की जरूरत वे नहीं करेंगे हम, हम एज्यूम करेंगे कि बायोमास। जैसे हम पेड़ है, पेड़ काउंट कर लिए पर हर एक लीफ को काउंट करेंगे क्या? नहीं। तो पेड़ काउंटिंग में 10 आ गए, पता चला उनके ऊपर लीव्स ही नहीं है तो बायोमास कम है। बट अगर वो बहुत घने पेड़ है, बहुत सारी लीव्स है उस सीजन में, तो बायोमास ज्यादा है। व्हाट वी आर ट्राइंग टू से, हर बार न्यूमेरिकल काउंटिंग पे डिपेंड नहीं किया जा सकता, बिकॉज कभी कभी वो न्यूमेरिकल काउंटिंग नहीं हो सकती। यू नो हमारे कंट्री में सेंसस होता है हर 10 साल में, अभी 2021 नेक्स्ट ईयर हमारा सेंसस ईयर, करेक्ट? अभी तक आपके बुक में जो भी वैल्यूज हैं वो 2011 की, ठीक है, इंडिया की पॉपुलेशन 2011 विल बी द स्टैंडर्ड वैल्यू, बट 2021 में न्यू आएगा, उसके लिए अभी से काउंटिंग चालू है। आपको पता होगा ना, घर पे कभी कभी सेंसस वाले लोग आते हैं, कितने लोग हैं, क्या कौन वर्किंग है, कितने एडुकेटेड है, कितने बच्चे हैं, कितने बूढ़े, वो सब कुछ पूछते हैं, ठीक है। अब ये ह्यूमन बींग में तो पॉसिबल है, काउंटिंग कर सकते हैं, लेकिन ऐसे हम छोटी छोटी चीजें, बैक्टीरिया का बायोमास कैसे करेंगे? हाउ विल यू सी द बायोमास ऑफ बैक्टीरिया? सो यू हैव टू चेक इन, सपोज इन 1 kg of a matter we can find so much bacteria, so in 2 kg how much? You won't go for counting each bacteria. Suppose you are counting it for a leaf, so you can see ek ped mein itni sari leaves hai, to 10 mein kitni hogi, correct? And seasonally it may differ also. Ek beehive mein maine bola 15,000 se 50,000 honeybees ho, to humko dekhna padega average size kitna hai, एवरेज क्या है। एक पेड़ पे 10 बंदर रहते हैं तो क्या हम दूसरे पेड़ पे 50 गिनेंगे? नहीं, क्योंकि हर एक बंदर को पकड़ पकड़ के कैसे गिने। सो मेनी टाइम्स वी एज्यूम कि इतने बड़े जंगल में इतने ऑर्गेनिज्म होंगे, ये टाइप के मिलते हैं, उनके पैरों के निशान मिल रहे हैं, उनका एक्सक्रीटरी वेस्ट मिल रहा है, एंड वी कैन कैलकुलेट बायोमास। ये कहाँ पे आ रहा है क्लास? साइज ऑफ पॉपुलेशन में। हर बार नंबर वैल्यू नहीं हो। सी क्लास, इफ आई एम लुकिंग एट ओशियन, अलगे का नंबर बहुत ज्यादा है, पर अलगे का वेट अगर उसको वेट करें तो बहुत कम हो जाएगा। आर यू अंडरस्टैंडिंग? तो न्यूमेरिकली वैल्यू वेंट वेरी हाई, इजंट इट? हम बोलेंगे पॉपुलेशन ऑफ अलगे इज वेरी हाई, बट बायोमास वाइज बहुत कम हो जाएगा। सो यू हैव टू एनालाइज इट अकॉर्डिंग टू द ऑर्गेनिज्म, the situation and how we are counting, what is our interest at that time, is the number value important, is the weight important, that way you have to check and change the strategy, theek hai? So this is about biomass. Usually hum size ke liye jaate hain, agar organism bada hai aur dikhai deta hai aur usko count kar sakte hain, par bahut chote chote hai to fir hum size nahi jayenge, hum assume karenge ek garden mein 100 तितली उड़ रहे तो दूसरे गार्डन में इतने एरिया में इतनी होगी, ये अज्यूम्ड, ठीक है। यू कैन गो टू डेंसिटी मेजरमेंट, एज आई दिस हैव ऑलरेडी डिस्कस, आप नंबर देख सकते हैं या तो बायोमास, वही चीज लिखी हुई है। टर्माइट में क्या देखना पसंद करेंगे हम? नंबर गिरेंगे कि लकड़ी के ऊपर कितनी दीमक लगी हुई है? नहीं ना, इतने छोटे छोटे हम कैसे गिनेंगे? पर हो सकता है टाइगर, क्योंकि उनका नंबर कम हो गया है,
हम इंडिविजुअल टाइगर्स को गिनना पसंद करें. सो डेंसिटी मेजरमेंट बाय नंबर होता है एंड मेनी टाइम्स बाय व्हाट होता है, बायो मास, डिपेंडिंग ऑन व्हाट इज इजीएस्ट एंड मोर रिलायबल. गेटिंग इट क्लास? श्योर है डेंसिटी और साइज आपको? यस क्लास, साइज एंड डेंसिटी दो चीजें हमने डिस्कस की. डेंसिटी हम नंबर से भी देख सकते हैं और बायो मास से भी देख सकते हैं. ठीक है, वेरी फेवरेट क्वेश्चन ऑफ द बोर्ड इज इन फ्रंट ऑफ यू. दो बार आ चुका है बोर्ड में डायरेक्टली फॉर टू मार्क्स. वेरी वेरी फेवरेट. नेटालिटी, ओके, द टर्म हियर इज नेटालिटी. उसके लिए कॉमन टर्म है बर्ड. Excuse me, ma'am. Hello. Hello. Yeah, ma'am. The lecture time has expired. Hello. Can you? Acha. Okay. People can use the same link. You can use the same link and join again. Acha. Yeah. Okay. Okay. Okay.